तो आज हम चलते हैं हेडसेट की टेस्टिंग करने की। हेडसेट की टेस्टिंग कैसे की जाती है, तो यहाँ से सबसे पहले हम इसको ऑन कर लेंगे। इधर दिखाना, यहाँ से ऑन करते ही अब यहाँ पावर ऑन कर लेते हैं। इसमें पावर ऑन हो गया। हेडसेट है, एक हेलीकॉप्टर वाला है, फिक्स विंग व्हील वाला रखा हुआ है। पहले हेलीकॉप्टर वाला देखते हैं। और ये होता है इसका प्लग। हेडसेट है, इसमें आपको बस नॉर्मली लगा देना होता है, और लगाने के बाद ये होता है सोर्स। अगर इसको हम नीचे करेंगे 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 आ रही है आवाज। वन टू थ्री 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 मुझे दिखाते पीछे। टैंगो चल रही, टैंगो चल रही, टैंगो चल रही, रेडी टू टेक ऑफ, रेडी टू टेक ऑफ। आवाज आ रही है ना संचित? हाँ अब नहीं आ रही। हाँ अब नहीं आएगी। अगर हम सोर्स पे करते हैं नीचे तो आवाज बाहर की तरफ आती है, जिससे समझ जाते हैं कि इसके स्पीकर, इसका जो साउंड है ठीक है। और ये होता है स्पीकर। यहाँ पर स्पीकर की जब मतलब हम खुद बोलते हैं यहाँ पर आवाज सुनाई दे तो स्पीकर भी ठीक है, और साउंड जो है यहाँ से पूरी सोर्स पे आवाज करने पाता है, साउंड भी ठीक ही है। Over. Yeah, nice. Over check. Yeah. Over check. Yeah. Project. Frequency clear. The frequency is 311 Dehradun and Dehradun to Haridwar frequency. ATC please give the honors. Okay. Going for Delhi ATC. Over. Yeah, nice. Over check. Yeah. Over check. Yeah. Project. Frequency clear. The frequency is 311 Dehradun and Dehradun to Haridwar frequency. ATC please give the honors.